एक्सक्यूज मी, हमको उल्टी आ रहा है। थैंक यू। सुनिए, मेनू कार्ड लाइए। क्या? अरे एक प्लेट बिरयानी दो यार। और सुनिए, बढ़िया बढ़िया लेग पीस डालना। है? अरे हर आदमी को लेग पीस चाहिए, कहाँ से लाऊं? एक मुर्गी में 2 ही लेग होते हैं बस। हमारे यहाँ तो 4 होते हैं। 4? 2 मुर्गी के। ये लो। खैर, लाइए, ये लीजिए, थैंक यू। अरे बड़ा कमजोर लेग पीस है। इस मुर्गी को पोलियो हो गया था क्या? अरे 5 रुपए में क्या हाथी का लेग पीस मिलेगा? चुपचाप खा ले। अच्छा ठीक है, ज्यादा ताव मत खाओ यार। पंखा चलाओ, बहुत गर्मी लगी है। बट कमजोर है लेकिन है बहुत बढ़िया। अच्छा सुनो, हाँ। बिस्लेरी है? नहीं। एक्वाफिना? ये क्या होता है भाई? यार उल्लू आदमी है, बाइगोड, कुछ मालूम ही नहीं है इसको यार। हाँ? अरे थोड़ा पानी दो, हमको हाथ धोना है। ये लो। अरे तेरी मैं कालों करके मजाक उड़ा रहा है।